एक छोटे से गांव में एक छोटा प्यारा पप्पी रहता था। वो बहुत छोटा था, लेकिन उसका दिल बहुत बहादुर था। एक दिन जंगल से एक बड़ा शेर गांव की तरफ आ गया। गांव के सभी जानवर डरकर भागने लगे। तभी छोटा पप्पी आगे आया और जोर से भौंकने लगा। भौं भौं, ये हमारा गांव है। पप्पी की हिम्मत देखकर शेर डर गया और वापस जंगल भाग गया। गांव के सभी जानवर खुश हो गए और बोले, छोटा है लेकिन असली हीरो यही है। सीख: हिम्मत शरीर से नहीं, दिल से होती है।